पहाड़ों के बीच एक छोटी सी झोंपड़ी में दादी अम्मा रहती थी। उनका नाम जुबैदा दादी था। उनकी जिंदगी भेड़ों और बकरियों के साथ गुजरती थी। हर सुबह वो उन्हें लेकर पहाड़ियों पर चुराने जाती और शाम को लूटकर चूल्हे पर रोटी पकाती। एक दिन आसमान पर काले बादल छा गए, सर्दी तेज हो गई और बर्फ गिरने लगी। दादी अम्मा ने अपनी भेड़ बकरियों को झोंपड़ी के पास बांध दिया और दुआ करती रही कि सब खैरियत से रहे। मगर इस रात बर्फ का एक बड़ा तोदा पहाड़ी से टूटकर सीधा दादी के घर पर आ गिरा। झोंपड़ी टूट गई, सब कुछ मिट्टी में मिल गया। सुबह जब लोग वहां पहुंचे तो उन्होंने देखा दादी अम्मा अपनी एक भीड़ को गिले लगाए बैठी। ठंडी हवा चल रही थी लेकिन उनकी आंखों में हिम्मत की रोशनी थी। गांव वालों ने मिलकर दादी का नया घर बनाया। दादी अम्मा ने फिर से नई जिंदगी का आगाज किया और उनकी कहानी सबके लिए उम्मीद का पैगाम बन गई।